Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. How are you? I hope you all are fine. Alhamdulillah, I am fine. Today I will share with you a health remedy which is very helpful, very effective. This remedy belongs to my grandmother. She used to live in a very cold area. This is very nice and very easy remedy. If anyone use this, they will get rid very soon, inshallah, throat problems and flu. And taste is also very sweet, that's why kids like this. So you will use this and comment me how you will get this. This is carom seeds, ajwain in Urdu. This is turmeric powder, haldi, black seeds, kalonji, and ginger powder in Urdu, sont, and this is honey, shahad. Now I will tell you how to mix these things, how much quantity will this turmeric powder, 2 teaspoons, black seeds 1 teaspoon, ginger powder 1 teaspoon, and 2 pinches carom powder, carom seeds. After mixing it's look like this. और इसका यूज़ है कि बड़े इसके 2 टीस्पून दिन में ले सकते हैं और बच्चे हाफ टी स्पून लेंगे इसका, और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि वेरी सून नेचुरली आप फील करेंगे कि थ्रोट प्रॉब्लम्स आपकी कम होती जा रही हैं और आपको रिलैक्स हो गया है आपके थ्रोट प्रॉब्लम्स में। मैंने इसमें शहद 7 से 8 टेबल स्पून लिए थे। अब इन तमाम चीज़ों को वी विल मिक्स लाइक दिस। इसमें थोड़ा सा हमें टाइम लगता है, इनको बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देना है। जब सब मिक्स हो जाएगा तो पता भी नहीं चलता है कि इसमें क्या क्या है, एक बहुत ही अच्छा सा कलर इसमें आ जाता है। इसको आप डेली यूज़ कीजिएगा 2 टाइम्स। बच्चों को यूज़ करें, बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि मैं ज़्यादातर मेडिसिन यूज़ नहीं करती, टैबलेट्स वगैरह, सिरप, तो इस तरह की हर्बल चीज़ें मैं यूज़ करती हूँ बचपन से। मुझे बहुत अच्छी लगती हैं चीज़ें, इनका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता है और मुझे बहुत पसंद है पर्सनली। और मैं अपनी फ्रेंड्स को भी ये एज ए गिफ्ट बना के देती हूँ उनको। सीज़न वाइज गिफ्ट्स होती हैं, जैसे लोग बर्थडेज़ में गिफ्ट देते हैं या वेडिंग एनिवर्सरी में देते हैं, तो मैं मौसम के हिसाब से भी गिफ्ट्स देती हूँ बना के। इस तरह की चीज़ें होती हैं तो बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि हमारे फ्रेंड्स होते हैं तो हमें उनकी केयर होती है, उनकी हेल्थ की भी केयर करें, अच्छा खाएं, हेल्दी खाएं और हर्बल चीज़ों को इस्तेमाल करें, हर्बल चीज़ों के बारे में जानें। इनमें हमारी हेल्थ के लिए काफ़ी सारे बेनिफिट्स अल्लाह ताला ने रखे हैं और इनका सबसे अच्छी बात मुझे लगती है कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है इसका। टेक केयर ऑफ़ योर हेल्थ वेरी मच, स्पेशली जब सीज़न चेंज हो रहा होता है तो हमें अपनी सेहत का भी और ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। एंड थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़। Please subscribe my channel, like my videos and share my videos with your friend and family and comments on my videos. I'm waiting for your comments, then we will talk about your comments inshallah. वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी, नहीं लगी, आप कीजिए कमेंट्स, आई विल नेवर माइंड। कोई सजेशन हो, कोई क्वेश्चन हो, ज़रूर मुझसे पूछिएगा। इंशाल्लाह वेरी सून वी विल मीट। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह ताला आप सबको खुशियाँ और सेहत अता करें। बाय बाय।